तो फ्रेंड्स पहले इस कंप्रेसर से आ रही आवाज़ को सुनिए कि ये कैसी आवाज़ है और इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाएगा। तो आई होप आपने आवाज़ सुन लिया होगा। अगर किसी कंप्रेसर से इस प्रकार की आवाज़ आ रही है तो वो समझ लीजिए कि उसके अंदर घूम रहे पार्ट्स की आवाज़ है, जैसे उसका रोटर, पिस्टन, सिलेंडर और कनेक्टिंग रॉड, ये सब रोटेट जब करते हैं तो वहाँ पर आवाज़ आती है जहाँ पे लुब्रिकेंट खत्म हो जाता है। तो ऐसे कंडीशंस में जो हमारा कंप्रेसर होता है वो ख़राब हो जाता है, अतः इसको चेंज करने से यह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।